आप सब लोगों को मैं इधर एक पोर्तुगाल में प्राणी संग्रहालय है वो दिखाने के लिए आ गया हूँ। मेरा एक नया वीडियो है, आप लोग देखो प्लीज़ और चैनल को सब्सक्राइब करो। मैं आपको सब कुछ दिखाने वाला हूँ। जैसे हमारे अहमदाबाद में है ना, इसका एक बहुत ही बड़ा प्राणी संग्रहालय है इधर, तो प्लीज़ आप लोग देखो। ये देखो मेरे पीछे भी छोटे छोटे। ओके, वीडियो के लास्ट में मिलते हैं। थैंक यू। ये देखो फ्रेंड्स, उसने वहां पे ना, वो मेरे जीजा जी हैं, पर वहां पे क्या पूरा ये सामने जो आप देख रहे हैं पूरा जगह है, सभी में प्राणी है, पक्षी है, सब कुछ है इधर। ये फर्स्ट एंट्रेंस है इधर से। इधर आप देख सकते हो, ये सब कुत्ते लोगों के लिए है, सब सभी हाउस कुत्ते के लिए। देखो ये इधर सब, इधर मिनिमम एक रात का 10 यूरो जैसे लेते हैं। ये पोर्तुगाल में है ये जगह। ये देखो बहुत ही अच्छा है ये। बहुत ही अच्छा व्यू है। आप यूरोप कंट्री में घूमने के लिए आओ तो इधर ये पोर्तुगाल में ही है, आप इसका विजिट कर सकते हो। I love it when you're around. Listen and feel the sound flying away. And now that I'm all alone, who's gonna save my soul? You took my life. It's tearing me down. I wake up, I'm lost. I need you right now. I need you the most. Stay
is dying.